दोस्तों पहले ये रील देखो फिर इसके फनी कमेंट पढ़ेंगे। लेट्स गो। जालिम है सितमगर है वो प्यार का दुश्मन बनने नहीं देगा वो मुझको तेरी दुल्हन। हम ब्याह रचाएंगे क्या? तो चलिए शुरू करते हैं। दुल्हन को देखने के बाद पूरा ससुराल खौफ में है। ये दुल्हन अकेले पूरी बारात पीटने का दम रखती है। बात तो सही है। ऐसी बीबी मिल जाए तो मोहल्ले वाले कभी मुझसे पंगा नहीं लेंगे। बैगन। भाभी जी आप भैया जी को नींबू की तरह निचोड़ लेती होंगी।